गिलोय में गिलोइन नामक ग्लूकोसाइड और टिनोस्पोरिन, पामेरेसिन और टिनोस्पोरिक एसिड पाया जाता है। इसके अलावा गिलोय में कॉपर, आयरन, फास्फोरस, जिंक, कैल्शियम और मैग्नीज भी प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। प्यारे दोस्तों, गिलोय का वैज्ञानिक नाम टिनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया है। एक प्रकार की बेल होती है जो आमतौर पर जंगलों झाड़ियों में पाई जाती है। प्राचीन काल से ही गिलोय एक आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस्तेमाल होता रहा है। गिलोय के फायदों को देखते हुए हाल ही में कुछ सालों में अब लोग भी इसके प्रति जागरूकता बढ़ गई है और अब लोग गिलोय की बेल अपने घरों में लगाने लगे हैं। हालांकि अभी भी अधिकांश लोग गिलोय की पहचान ठीक से नहीं कर पाते। आपको जानकारी के लिए बता दें कि गिलोय की पहचान करना बहुत आसान है। इसकी पत्तियों का आकार पान के पत्तों के जैसा होता है और इन पत्तों का रंग गाढ़ा हरा होता है। आप गिलोय को सजावटी पौधे के रूप में अपने घरों में लगा सकते हैं और रोज़ाना इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए, और भी कई फ़ायदे जो आगे वीडियो में बताते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और नॉलेज फॉर हेल्थ एंड हर्ब्स के लिए यूट्यूब साजिद हसन हेल्थ चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो और जानकारी अगर आपको पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और साथ ही आप मुझे और भी सोशल साइट पर @साजिद हसन 743 लगाकर ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक, इंस्टाग्राम, वहाँ पर भी ये वीडियो आपको उपलब्ध मिलेंगे। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार गिलोय की पत्तियाँ, जड़ें और तना तीनों ही भाग सेहत के लिए बहुत गुणकारी होते हैं, लेकिन बीमारियों के इलाज में सबसे ज़्यादा उपयोग गिलोय के तने या डंठल का होता है। गिलोय में बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, साथ ही इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी और कैंसर रोधी गुण होते हैं। इन्हीं गुणों की वजह से यह बुखार, पीलिया, गठिया, डायबिटीज़, कब्ज, एसिडिटी, अपच, मूत्र संबंधी रोगों आदि में आराम दिलाती है। बहुत कम औषधियाँ ऐसी होती हैं जो वात, पित्त और कफ तीनों को नियंत्रित करती हैं। गिलोय उनमें से एक है। गिलोय का मुख्य प्रभाव टॉक्सिन यानी कि विषैले हानिकारक पदार्थों पर पड़ता है। यह हानिकारक टॉक्सिन से जुड़े रोगों को ठीक करने में असरदार भूमिका निभाती है। ये आपको खास ख्याल रखना है कि ये कितनी असरकारी चीज़ है। आज के समय में अधिकांश लोगों को गिलोय के फायदे तो पता है, लेकिन उन्हें गिलोय के सेवन की विधि नहीं पता। आमतौर पर गिलोय का सेवन आप इन 3 रूप से कर सकते हैं: गिलोय तत्व, गिलोय जूस या गिलोय सवरस या गिलोय चूर्ण। आजकल बाजार में गिलोय सत्व और गिलोय जूस आसानी से उपलब्ध है। गिलोय के फायदों की बात करते हैं। गिलोय डायबिटीज़, कब्ज, पीलिया समेत कई गंभीर बीमारियों के इलाज में उपयोगी है। गिलोय को गुडुचि के गुणों के कारण ही आयुर्वेद में इसका नाम अमृता रखा गया है, जिसका मतलब है कि यह औषधि बिल्कुल अमृत समान है। आयुर्वेद के अनुसार पाचन संबंधी रोगों के अलावा गिलोय सांस संबंधी रोग जैसे अस्थमा और खांसी से भी आराम दिलाने में काफ़ी फायदेमंद है। दोस्तों, कई दिन से अगर आपकी खांसी, बुखार ठीक नहीं हो रही है तो इसके लिए गिलोय बहुत उत्तम औषधि है, क्योंकि तुरंत ही आपकी इम्यूनिटी बढ़ाती है और रोग प्रतिरोधक क्षमता आपका मजबूत होता है, जिससे आपके फीवर या खांसी में तुरंत आराम मिलता है। साथ ही इसके अलावा पीलिया के रोग में भी इसका इस्तेमाल होता है। एनीमिया की कमी को दूर करता है, त्वचा के लिए गुणकारी है, गठिया में बहुत आराम देता है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इसे ज़रूर अपनों में शेयर करें। अश्वगंधा पाउडर, गिलोय चूर्ण, इस तरह की बहुत सी जड़ी बूटियाँ जो मैं प्रोवाइड कराता हूँ, आप मुझसे भी मंगवा सकते हैं। अगर आपको शुद्ध लेना हो तो ज़रूर संपर्क करें दिए गए नंबर पे। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।